दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपको सीखना और खेलना पसंद है दोस्तों, ये है गाय। गाय की आवाज कैसी होती है? मू मू। बहुत बढ़िया। गाय कहती है वाह, ये कौन सा जानवर है? ये है कुत्ता। कुत्ता कैसी आवाज करता है? अरे, ये कौन सा जानवर है? ये है बिल्ली। बिल्ली कैसी आवाज करती है? ये क्या है? ये पक्षी है। ये क्या है? ये मुर्गी है। मुर्गी की आवाज कुकड़ूकू। शाबाश। ये क्या है? यह गाय है। गाय की आवाज मू। मू। ये कौन है? ये छिपकली है। ये क्या है? ये क्या है? ये मेंढक है। ये कौन है? ये हाथी है। हाथी की आवाज। बहुत अच्छा। ये क्या है? ये भेड़ है। भेड़ की आवाज? मैं ये क्या है? ये घोड़ा है। बच्चों, ध्यान से सुनो। ये किस जानवर की आवाज है? मू मू। क्या तुम पहचान सकते हो? बहुत अच्छा बच्चों। ये है गाय। गाय कहती है मू मू। शाबाश, तुमने सही जवाब दिया। अब फिर से सुनो बच्चों। ये आवाज किस जानवर की है? हिन हिन। क्या तुम जानते हो? बहुत बढ़िया बच्चों। ध्यान से सुनो। ओइंक ओइंक। ये कौन है? बहुत बढ़िया। ये है सुअर। सुअर कहता है ओइंक ओइंक। शाबाश बच्चों। जानवरों की आवाज सुनो। कुकड़ूकू। मू मू। हिन हिन। मे। ओइंक ओइंक। बहुत अच्छा। देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे। अलविदा बच्चों, नमस्ते।